नमस्ते दोस्तों, आपको मेरे इस YouTube चैनल गुरु कृपा में स्वागत है। मैं आज आपको एक बहुत ही आसान और सरल और घरेलू उपाय बताने जा रहा हूं, जो कि हर जगह पे कोई भी व्यक्ति इससे पीड़ित हो सकता है। हिकअप्स यानी कि हिचकी, ये आपको कहीं भी कभी भी आ सकती है। पहले हम आपको हिकअप्स के बारे में जो उसका जो बेसिकली जो फंडामेंटल है उसके बारे में बताने जा रहे हैं कि जब कभी भी सांस नली यानी कि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में कुछ भी ऑब्स्ट्रक्शन या कि गतिरोध आ जाता है तो उसकी वजह से सांस लेने की जो प्रक्रिया है वो अवरुद्ध यानी कि ऑब्स्ट्रक्ट हो जाती है, जिसकी वजह से हमको हिकअप्स आ जाती है। और कभी कभी ये हिकअप्स इतनी तेज होती है कि हमको डॉक्टर के पास जाना पड़ता है। लेकिन कभी कभी जब हम बाहर हो, रास्ते में हो या ट्रेन में हो, अगर हिकअप्स आ रही है किसी को तो क्या करना चाहिए? तो सबसे पहले चीज़ तो उस व्यक्ति को बैठाकर, सबसे पहला काम हमको ये करना है कि उस व्यक्ति को बैठाकर उसको पानी पिलाना है, धीरे धीरे घूंट घूंट करके। पानी कभी भी पीना है तो पानी हमेशा बैठ के घूंट घूंट करके ही हमको पीना है। उसके बाद अगर उसके बावजूद भी हिकअप्स नहीं रुक रही है, हिकअप्स का अटैक कंटिन्यू है, तो आपको एक काम करना है, एक साफ पॉलीथीन लेनी है आपको। ये पॉलीथीन है, ये इस तरीके से आपको ऐसे बेंड कर लेनी है और इसको यहाँ पे ऐसे मास्क की तरह पहनना है आपको। ये ऐसे, ये ऐसे पहन के इसको यहाँ से पूरी तरीके से कवर कर लेना है। और उसके बाद मुंह से या नाक से आप जहाँ से भी सांस ले रहे हो वो सांस इसी के अंदर लेनी है और इसी के अंदर छोड़नी है, ऐसे। थोड़ी देर बाद हम लोग क्या महसूस करेंगे कि जो हम सांस ले रहे हैं वो हमको सफोकेशन जैसा महसूस हो रहा है, मतलब हमको घुटन लग रही है। तो जब हमको घुटन लगने लग जाए या हम अपने मुंह और नाक से इस प्रकार सांस लेना बंद कर दें तो हमको तुरंत ही ये जो कवर है, ये जो पॉलीथीन है, वो हमको हटा लेनी है और ऐसे रिलैक्स करके सांस लेनी है। आप 2 मिनट के बाद ही आप महसूस करोगे कि आपकी हिकअप्स कहाँ गायब हो गई, आप उसको ढूंढते रह जाओगे। तो ये एक बहुत ही आसान और असरकारक उपाय है। इसको आप कहीं भी कभी भी किसी भी तरीके से कर सकते हैं। इसका साइंटिफिक फंडा ये है कि जब आप इसको सांस को रोक के थोड़ा प्रेशराइज करोगे तो जो आपकी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में जो कुछ भी ऑब्स्ट्रक्शन है वो सारा का सारा प्रेशराइज होकर नीचे चला जाएगा। उस प्रकार आपको ये इस समस्या से राहत मिल जाएगी। तो यह एक बहुत ही आसान, फ्री का, मुफ्त का और अचूक उपाय है। इसको आप कभी भी कहीं भी कर सकते हो। और आपसे निवेदन है कि अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया है तो आप इसको अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें और आप मेरा यह चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। नमस्ते।